Hello everyone, my name is Shivang Malik and I'm the manager India for Nipah Singh University. Aaj hum log live hue Integrity Immigration Group ke Facebook page se and today we will be talking about Nipah Singh University in detail. So before I start with the session, I hope everyone of you is staying safe, taking good care of yourself and your families. And yeah, if we stick together in this tough time, we all will be able to get out of this situation really, really soon. So, you know, we all need to stand hand in hand and, you know, take good care of yourself, and not just for ourselves, but for everyone around. Especially for students who want to go out for their further education, who want to go to Canada specifically for their further education. I guess they have a lot of doubts and queries in mind if the universities are accepting the applications, if they can go ahead with their applications, or what kind of, you know, setbacks they can have if they apply for the September intake. So aaj hum log sab usi ke bare mein baat karenge, but uske sath sath hum log aaj baat karenge Nipah Singh University ke bare mein. To pehle ki main aapko batana chahta hu that Canadian government and the universities and institutions of Canada are being very, very hopeful for September intake. We want our international students to be a part of our coming September intake. So as soon as the travel ban lifts, or we have anything particular from the government or from the universities or the institutions, we will let you know about it. But as of now, the universities and the institutions are being very hopeful for September intake, and that is why they are accepting applications for September 20 intake. So jo students is saal apni foreign education ke liye, apni further education ke liye Canada ya kisi aur country jana chahte hain, I guess this is the right time to start. Especially for Canada, majority of jo institutions hain, वो आपकी एप्लीकेशंस एक्सेप्ट कर रहे हैं. तो अगर आप चाहते हैं अपनी एप्लीकेशंस प्रोसेस करना, तो आई गेस आप शुरू कर सकते हैं, बिकॉज दिस इज़ द राइट टाइम टू स्टार्ट. अगर आप इससे ज़्यादा डिले करेंगे तो काफ़ी जो है आपको सेटबैक्स आ सकते हैं इन टर्म्स ऑफ द प्रोसीजर, बिकॉज दिस प्रोसीजर टेक्स सम गुड अमाउंट ऑफ टाइम. तो अब हम लोग बात करेंगे Nipah Singh University के बारे में. जैसे कि मैंने आपको बताया, आई एम दी मैनेजर इंडिया फॉर Nipah Singh University. Nipah Singh University जो है ऑन्टारियो प्रोविंस में है, कनाडा में, इन द सिटी ऑफ नॉर्थ पे आपका टोरंटो से लगभग 3.5 घंटे बाय रोड और ऑटोवा से लगभग 4 घंटे बाय रोड के डिस्टेंस पे है. इन केस यू वुड वॉन्ट टू नो मोर अबाउट लोकेशन एंड एनीथिंग एल्स, वी विल टॉक अबाउट इट वेरी वेरी सून. मैं आपको यूनिवर्सिटी के बारे में बताना चाहता हूँ दैट वी आर अ 27-year-old यूनिवर्सिटी फाउंडेड इन 1992, बट वी आर मोर देन 100-year-old कॉलेज. सो वी यूज टू बी अ टीचर ट्रेनिंग कॉलेज बट गॉट कन्वर्टेड इनटू अ यूनिवर्सिटी इन 1992. तो बेसिकली जो एजुकेशन प्रोग्राम्स के लिए Nipah Singh यूनिवर्सिटी यूज टू बी वेरी वेरी फेमस, एंड वी स्टिल हैव आर सम वेरी यूनिक प्रोग्राम्स इन टर्म्स ऑफ एजुकेशन. हमारा बैचलर ऑफ एजुकेशन और मास्टर ऑफ एजुकेशन प्रोग्राम है, दैट इज़ वेरी वेरी रेलेवेंट एंड क्वाइट बेनिफिशियल फॉर द स्टूडेंट्स. इसके बाद अगर हम बात करें तो यूनिवर्सिटी की लोकेशन के बारे में मैं आपको और बताना चाहता हूँ. जैसे कि मैंने आपको बताया, नॉर्थ पे लगभग टोरंटो से 3.5 घंटे बाय रोड और ऑटोवा से लगभग 4 घंटे बाय रोड के डिस्टेंस पे है. बाय एयर डिस्टेंस फ्रॉम टोरंटो एंड ऑटोवा इज 40 मिनट्स बाय एयर. नॉर्थ पे हैज़ इट्स ओन एयरपोर्ट which is 10 minutes drive from the main campus. North Bay downtown is another 7 to 8 minutes drive from the main campus. Aur Nipah Singh University ka jo area hai, it is quite huge. We have got a 720 acres of campus. So it's huge in terms of its area. And starting from your basic facilities to your sports facility to your on-campus accommodation, har cheez jo hai students ko right on campus available ho jati hai. So that is the kind of perks you have while you shift at Nipah Singh University or you plan to move to North Bay. North Bay के बारे में अगर मैं आपको बताऊँ तो एक mid-sized town है with a population of approximately 56,000 people. But it's a very, very beautiful city. We are surrounded by mountains, we have got lakes, beaches. We have, being an average North American town, we have got shopping mall, multiplex restaurants, everything. So from your recreational activities to your basic necessities, North Bay will have everything that a student might require during their tenure in the university. But what are the merits for the student to shift to a city like North Bay? The first and foremost factor is that with a city like North Bay, because we are a mid-sized town, our visa success is very high. Then our lower cost of living, and when I'm talking about our lower cost of living, it is almost half of what a student pays in Toronto. A single occupancy accommodation in Toronto downtown might cost you $1,000 Canadian, whereas a single occupancy accommodation in a city like North Bay will cost you less than $500 Canadian per month. So it's not just our
accommodations, but your day-to-day expenses are also reduced to half if you plan to move to a city like North Bay. Then there are abundant part-time and full-time job opportunities available in and around North Bay. Majority of our students work on campus because we do have a lot of initiatives. We have our recruitment facility, our sports department, our recreational department, where university prefers hiring the international students, and our students get paid minimum $14 to $15 an hour. So that is the kind of part-time opportunities we provide to our international students. And if they want to work off-campus, there are regular off-campus jobs available, along with a lot of jobs into public and healthcare as well. So these are the kind of part-time job opportunities available for the students in North Bay. Now, if you're talking about the weather, it is very, very similar to that of Toronto. It gets quite warm, quite sunny during the summers. Your average temperature is 20 to 25 degrees Celsius. During winters, it definitely snows because that is Canada. But the maximum temperature drop is up to minus 15. Your campus will be centrally air-conditioned. Your public transport, your accommodations will be centrally air-conditioned. So there is nothing to worry about. So the feather in the cap is that North Bay now comes under RNIP, which is the Rural and Northern Immigration Pilot Program. तो नॉर्थ पे जो है आर एन आई पी के अंडर आता है, ये स्पेशल प्रोविंशियल नॉमिनी प्रोग्राम है दैट इज रन बाय द कैनेडियन गवर्नमेंट. आर एन आई पी के अंडर जो स्टूडेंट परमानेंट सेटलमेंट अपॉर्चुनिटीज के लिए कैनेडा मूव करना चाहते हैं, इट कैन बी यू नो क्वाइट ईज आउट. इन केस यू वुड वॉन्ट टू नो मोर अबाउट आर एन आई पी, यू कैन गेट इन टच विद इंटीग्रिटी इमिग्रेशन ग्रुप, दे विल बी मोर देन हैप्पी टू हेल्प इट फॉर यू. एंड इन केस यू नो यू वॉन्ट टू गूगल इट अप, इट्स ऑलवेज द इन्फॉर्मेशन इज ऑलवेज रेडीली अवेलेबल. So RNIP, which is the Rural and Northern Immigration Pilot Program, is the special provincial nominee program that, you know, includes Nipissing University and North Bay especially. Now we will be talking about Nipissing University in detail. So I would once again like to welcome all the people who are watching us right now. In case you have any specific queries related to Nipissing University or what I'm saying, you can put it up in the chat window. I'll be more than happy to answer it for you. तो अगर हम बात करना चाहेंगे निपिसिंग यूनिवर्सिटी की, व्हाट मेक्स अस स्टैंड आउट, तो सबसे पहला फैक्टर जो है निपिसिंग यूनिवर्सिटी का वो ये है कि निपिसिंग यूनिवर्सिटी पूरे ऑन्टारियो में नंबर वन और पूरे कनाडा में नंबर थ्री रैंक होती है इन टर्म्स ऑफ इट्स ओवरऑल स्टूडेंट सेटिस्फैक्शन. नाउ फॉर ऑल द स्टूडेंट्स दैट आई पर्सनली काउंसिल, मैं स्टूडेंट्स को हमेशा ये बात बोलता हूँ, चाहे आप कोई भी इंस्टीट्यूशन चूज करें कनाडा में, आप हमेशा उसकी स्टूडेंट सेटिस्फैक्शन रैंकिंग जरूर चेक करें. उसका रीजन ये है बिकॉज यू आर अबाउट टू इन्वेस्ट अ लॉट ऑफ हार्ड अर्न मनी ऑफ योर पेरेंट्स. You are about to invest a lot of your time and your effort. और आपकी जो आने वाली education है वो आपकी life के next 50-60 years decide करेगी. तो if despite of putting in so much efforts and so much time and money, if you are not satisfied, I don't think it makes sense. तो जब आप इतनी मेहनत और इतनी investment के साथ आप कहीं जा रहे हैं, तो आप हमेशा उस institution की student satisfaction rankings check करिए कि उस इंस्टीट्यूशन से पढ़ने के बाद स्टूडेंट्स कितना सेटिस्फाई हैं और वो इंस्टीट्यूशन कितना हाईली रिकमेंड करते हैं अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज को. ओके, तो अगर हम स्टूडेंट सेटिस्फैक्शन की बात करते हैं तो निपिसिंग यूनिवर्सिटी पूरे ऑन्टारियो में नंबर वन रैंक होती है और पूरे कनाडा में नंबर थ्री रैंक होती है इन टर्म्स ऑफ इट्स ओवरऑल स्टूडेंट सेटिस्फैक्शन. कुछ फैक्टर्स हैं जो ये रैंकिंग्स डिफाइन करते हैं और मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये रैंकिंग्स हमने खुद को नहीं दी हैं, दीज रैंकिंग्स आर गिवन टू अस बाय मैकलीन्स. मैकलीन्स एक ऑफिशियल बॉडी है कनाडा में जो कैनेडियन इंस्टीट्यूशंस की रैंकिंग्स डिसाइड करती है. ऑलराइट, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि निपिसिंग यूनिवर्सिटी की इतनी हाई रैंकिंग्स इसलिए हैं क्योंकि एक हमारा एवरेज क्लासरूम साइज 29 स्टूडेंट्स से ज़्यादा का नहीं होता है. उसी के साथ साथ हर 26 स्टूडेंट्स, हर 26 बच्चों पे एक फैकल्टी मेंबर आपको ऑन कैंपस अवेलेबल रहता है. आर स्टूडेंट टू टीचर रेशो इज 26:1. जो भी प्रोफेसर आपको निपिसिंग यूनिवर्सिटी में मिलेंगे वो सभी ए ग्रेड प्रोफेसर होंगे और हमारे स्टूडेंट्स हमारे लिए सिर्फ एक रोल नंबर नहीं है, दे हैव अ नेम एंड अ वॉइस. तो चाहे आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, आप अपने फैकल्टी मेंबर से डिस्कस कर सकते हैं. एंड इफ यू आर लैकिंग बिहाइंड इन एनी ऑफ द सब्जेक्ट्स, योर फैकल्टी मेंबर्स विल नो इवन बिफोर यू टेल इट टू देम. तो एक काफी कन्वीनियंट जो है स्टूडेंट टीचर बॉन्ड जो है आप निपिसिंग यूनिवर्सिटी में फॉर्म करते हैं, जिसकी वजह से हमारे स्टूडेंट्स को अकेडमिकली बहुत कम प्रॉब्लम्स फेस करने को मिलती हैं. आगे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि निपिसिंग यूनिवर्सिटी पूरे कनाडा में नंबर वन रैंक होती है टू प्रमोट मेंटल हेल्थ एंड टू प्रिवेंट सेक्सुअल असॉल्ट ऑन कैंपस. तो अगर आप कैनेडियन न्यूज़ फॉलो करते हैं, देर हैज़ बीन अ राइज ऑफ 120% इन द सुसाइडल रेट ऑफ द इंटरनेशनल स्टूडेंट्स. तो जो निपिसिंग यूनिवर्सिटी के इनिशिएटिव्स हैं मेंटल हेल्थ प्रमोट करने के लिए निपिसिंग यूनिवर्सिटी में, दे हैव बीन रैंक नंबर वन इन द होल कैनेडा.
इसी के साथ साथ हमारे स्टूडेंट्स की सेफ्टी और सिक्योरिटी हम लोगों के लिए एटमोस्ट प्रायोरिटी है, इसलिए निपसिंग यूनिवर्सिटी पूरे कनाडा में नंबर वन रैंक होती है सेक्शुअल असॉल्ट प्रिवेंट करने के लिए भी। हमारी स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज एक्सीलेंट रैंक होती हैं, तो चाहे स्टूडेंट को कोई भी प्रॉब्लम हो, चाहे वो बैंकिंग रिलेटेड हो, टैक्सेशन रिलेटेड हो, स्टूडेंट्स होमसिक फील कर रहे हो या उनको माइनर मेजर सब्जेक्ट्स चूज करने हो, आप हमारे स्टूडेंट सपोर्ट सर्विस डिपार्टमेंट से जाके मिल सकते हैं और अपनी किसी भी क्वेरी का सॉल्यूशन आप हमारे स्टूडेंट सपोर्ट सर्विस डिपार्टमेंट से ले सकते हैं। इसी के साथ साथ हमारा एक्सपीरियंशियल लर्निंग करिकुलम का मतलब होता है कि आप जो भी स्टडी करते हैं यूनिवर्सिटी में, आप उसके प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन से उसको लर्न करते हैं, वो पूरे कनाडा में अमंग द टॉप 5 बेस्ट 5 में रैंक होता है और हमारी ऑन कैंपस अकोमोडेशन भी पूरे कनाडा में टॉप 5 में रैंक होती है। हम थोड़ी देर में बात करेंगे हमारी ऑन कैंपस अकोमोडेशन की, बट उससे पहले मैं आपसे बात करना चाहूंगा एक बहुत ही यूनिक पॉलिसी की जो निपसिंग यूनिवर्सिटी के पास है, जिसको हम कहते हैं एन यू प्रॉमिस, विच वी ऑल्सो कॉल एज द निपसिंग यूनिवर्सिटी प्रॉमिस। अब NU Promise ये कहता है कि अगर आप एक अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट हैं और आपकी अपनी ग्रेजुएशन के 6 महीने तक अपनी फील्ड ऑफ स्टडी में जॉब नहीं लगती है, तो यूनिवर्सिटी आपको 1 साल की ट्यूशन फी रिफंड कर देती है। दैट्स राइट, हम कनाडा की उन बहुत सिलेक्टेड यूनिवर्सिटीज में हैं जो आपको ऐसी जॉब सिक्योरिटी पॉलिसी देती है। मैं आपको दोबारा बताना चाहता हूँ कि अगर आप एक अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट हैं और आपकी अपनी ग्रेजुएशन के 6 महीने तक अपनी फील्ड ऑफ स्टडी में जॉब नहीं लगती है, तो यूनिवर्सिटी आपको 1 साल की ट्यूशन फी रिफंड कर देती है। नाउ दिस शोज वेरी हाईली ऑफ हाउ श्योर वी आर ऑफ आर प्लेसमेंट्स। जो भी प्रोग्राम निपसिंग यूनिवर्सिटी ऑफर करती है सभी जॉब ओरिएंटेड प्रोग्राम्स हैं, और अगर मैं आपको बताऊं तो ऑन एन एवरेज 90.8% ऑफ आर यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स फाइंड एम्प्लॉयमेंट विद इन 6 months ऑफ ग्रेजुएशन। तो हमारे प्लेसमेंट सिर्फ ऑन्टारियो में नहीं बट पूरे कनाडा में वन ऑफ द बेस्ट रैंक होते हैं। इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा स्कॉलरशिप्स की और किस टाइप के स्टूडेंट्स इन स्कॉलरशिप्स के लिए एलिजिबल हैं। तो ऑन एन एवरेज 55% से भी जो ज्यादा स्टूडेंट्स हैं वो निपसिंग यूनिवर्सिटी में एंट्रेंस लेवल स्कॉलरशिप्स के साथ पढ़ते हैं। तो अगर आप एक स्टूडेंट हैं जो कि पोस्ट बैचलरेट प्रोग्राम या कि मास्टर्स डिग्री प्रोग्राम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो आपकी स्कॉलरशिप्स यूनिवर्सिटी डिसाइड करती है। बट अगर आप एक अंडर ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, दैट मीन्स आपने क्लास 12th अभी रिसेंटली पास आउट की है, चाहे आप किसी भी बोर्ड से बिलोंग करते हो, चाहे वो CBSE हो, ICSE हो, पंजाब बोर्ड हो, हरियाणा बोर्ड हो, चाहे वो NIOSE क्यों ना हो, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओपन स्कूलिंग भी निपसिंग यूनिवर्सिटी एक्सेप्ट करती है, अगर आपके क्लास 12th में 80-84% मार्क्स हैं, तो आप $1,500 की स्कॉलरशिप के लिए निपसिंग यूनिवर्सिटी में एलिजिबल हैं। अगर आपके 85-89% मार्क्स आए हैं, तो आप $2,500 की स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल हैं। इन केस आपके 90% से अबव हैं क्लास 12th में, तो आप $7,000 की स्कॉलरशिप के लिए निपसिंग यूनिवर्सिटी में एलिजिबल हैं। जो स्कॉलरशिप्स मैंने आपको बताई हैं ये सिर्फ फर्स्ट ईयर के लिए अवेलेबल है। अगर आप यूनिवर्सिटी में जाके अच्छा परफॉर्म करते हैं, दैट मीन्स आपकी फर्स्ट ईयर में परसेंटेज 80% से ज़्यादा रहती है, तो आप सेकेंड, थर्ड और फोर्थ ईयर के लिए भी अपनी स्कॉलरशिप कंटिन्यू रख सकते हैं। तो मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि आपकी जो भी स्कॉलरशिप्स हैं वो आपके ऑफर लेटर में मेंशन होकर आती हैं। तो अगर आप एक 92% मार्क्स होल्डर हैं क्लास 12 से और निपसिंग यूनिवर्सिटी की 1 साल की ट्यूशन फी $19,325 है, तो आपको फर्स्ट ईयर में सिर्फ $12,325 ही पे करना है एज योर फर्स्ट ईयर ऑफ ट्यूशन फी। तो आई गेस आपको स्कॉलरशिप्स क्राइटेरियाज काफी सिंप्लीफाई हो गए होंगे। हम लोगों ने अभी तक बात की हमारी स्टूडेंट सेटिस्फैक्शन रैंकिंग्स की, जॉब सिक्योरिटी पॉलिसी की और स्कॉलरशिप्स की। तो ये फैक्टर्स हैं जो निपसिंग यूनिवर्सिटी को बहुत यूनिक बनाते हैं। और अब हम बात करेंगे कि क्या प्रोग्राम्स और किस तरीके के प्रोग्राम्स निपसिंग यूनिवर्सिटी में अवेलेबल हैं और किस बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स इन पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स के लिए और इन पर्टिकुलर प्रोग्राम्स के लिए एलिजिबल हैं। मैं आपसे सभी प्रोग्राम्स के बारे में बात करूंगा, बट आपको अगर अपनी प्रोफाइल रिलेटेड कुछ स्पेसिफिक क्वेरीज हैं आप चैट विंडो में डाल सकते हैं, आई विल बी मोर देन हैप्पी टू टेक इट फॉर यू। सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा मास्टर्स डिग्री प्रोग्राम की। निपसिंग यूनिवर्सिटी 2 साल के मास्टर्स डिग्री प्रोग्राम ऑफर करती है और एक बेसिक एलिजिबिलिटी जो मास्टर डिग्री प्रोग्राम्स की रहती है वो ये रहती है कि आपके पास क्लास 12th के बाद या तो 4 साल की बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए या फिर 3 साल की बैचलर्स डिग्री के साथ 2 साल का पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा, 1 साल का पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा या फिर 2 साल की मास्टर्स डिग्री। तो या तो 4 साल की बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए क्लास 12th के बाद या फिर 3 साल की बैचलर्स डिग्री के साथ 1 साल का पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा या 2 साल की मास्टर्स डिग्री विद 70% एग्रीगेट। इसके साथ साथ आपको रिक्वायरमेंट रहेगी
तीन लेटर ऑफ रिकमेंडेशंस की, एक एसओपी की और एक सीवी की। तो अगर आप ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं तो आप मास्टर्स डिग्री प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकते हैं निपसिंग यूनिवर्सिटी में। अगर आप एक आर्ट्स बैकग्राउंड वाले स्टूडेंट हैं तो आप मास्टर ऑफ आर्ट्स इन हिस्ट्री, मास्टर ऑफ आर्ट्स इन सोशियोलॉजी या मास्टर ऑफ एनवायरमेंटल स्टडीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप एक जूलॉजी, बॉटनी, सिविल इंजीनियरिंग, केमिकल इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं तो आप मास्टर ऑफ एनवायरमेंटल साइंसेज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप एक नर्सिंग या फिजियोथेरेपी बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं तो आप मास्टर ऑफ साइंस इन किनेसियोलॉजी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो कि बहुत ही यूनिक प्रोग्राम है निपसिंग यूनिवर्सिटी में। अगर आप मैथमेटिक्स बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं तो आप मास्टर ऑफ साइंस इन मैथमेटिक्स के लिए निपसिंग यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर सकते हैं। आप बीटेक बैकग्राउंड से होने के बावजूद भी मास्टर ऑफ साइंस इन मैथमेटिक्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मास्टर्स में दो और काफी यूनिक प्रोग्राम्स हैं निपसिंग यूनिवर्सिटी के पास, जिसको हम बोलते हैं इंडिया में एमएड और बीएड, दैट इज मास्टर ऑफ एजुकेशन एंड बैचलर ऑफ एजुकेशन। तो अगर आप एक 4 ईयर्स ऑफ बैचलर्स डिग्री होल्डर हैं इंडिया से, या फिर 3 साल की बैचलर्स डिग्री के साथ आपके पास 1 साल का पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा या 2 साल की मास्टर्स डिग्री है, तो आप मास्टर ऑफ एजुकेशन एमएड प्रोग्राम के लिए डायरेक्टली एलिजिबल हैं निपसिंग यूनिवर्सिटी में। बट अगर आपके पास सिर्फ 3 साल की बैचलर्स डिग्री है, उसके बाद आपके पास कोई पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा या मास्टर्स डिग्री नहीं है, तो आप बीएड प्रोग्राम, जो कि बैचलर ऑफ एजुकेशन प्रोग्राम होता है निपसिंग यूनिवर्सिटी में, उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। मास्टर ऑफ एजुकेशन और बैचलर ऑफ एजुकेशन दोनों प्रोग्राम्स की जो ड्यूरेशन है वो 2 साल है। बट ये प्रोग्राम्स काफ़ी यूनिक हैं, काफ़ी इन डिमांड है, और निपसिंग यूनिवर्सिटी, जैसा कि मैंने आपको बताया था, 100 साल से भी ज़्यादा पुराना कॉलेज है अपने एजुकेशन प्रोग्राम्स के लिए। तो आप एजुकेशन प्रोग्राम्स डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हैं निपसिंग यूनिवर्सिटी में परस्यू करने के लिए। मास्टर्स डिग्री प्रोग्राम की लैंग्वेज रिक्वायरमेंट में निपसिंग यूनिवर्सिटी आईएलटीएस, पीटी, टॉफल और डुओलिंगो एक्सेप्ट करती है। फॉर आईएलटीएस वी रिक्वायर 6.5 मिनिमम इन स्पीकिंग, लिसनिंग एंड रीडिंग विद मिनिमम 6 इन राइटिंग। अगर आप टॉफल दे चुके हैं या देना चाहते हैं, योर स्कोर हैज़ टू बी 93 ओवरऑल विद नो सब्जेक्ट लेस देन 22। पीटी हैज़ टू बी 63 ओवरऑल विद नो सब्जेक्ट लेस देन 60। डुओलिंगो हैज़ टू बी 115। तो ये बात की हम लोगों ने अपने मास्टर्स डिग्री प्रोग्राम की। इसके साथ मैं बात करना चाहूंगा 2 साल के पोस्ट बैचलर डिप्लोमास की, जो निपसिंग यूनिवर्सिटी ऑफर करती है, और 1 साल के पोस्ट बैचलर सर्टिफिकेट प्रोग्राम। सो निपसिंग यूनिवर्सिटी ऑफर्स 2 ईयर्स ऑफ पोस्ट बैचलर डिप्लोमा इन फाइनेंस, मार्केटिंग, ह्यूमन रिसोर्स, इंटरनेशनल बिजनेस एंड बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। वी ऑल्सो ऑफर 1 ईयर ऑफ पोस्ट बैचलर सर्टिफिकेट इन जनरल बिजनेस मैनेजमेंट एंड ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। इन सभी प्रोग्राम्स के लिए स्टूडेंट्स जो कि 3 साल के बैचलर्स डिग्री होल्डर हैं इंडिया से, वो अप्लाई कर सकते हैं विद 60% एग्रीगेट। अगर आपकी अपनी बैचलर्स डिग्री में 60% एग्रीगेट है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। चाहे आप किसी भी बैकग्राउंड से बिलोंग करते हो, चाहे वो बीए हो, बीएससी हो, होटल मैनेजमेंट हो, फैशन टेक्नोलॉजी हो, बीसीए हो या बीटेक हो, आप 2 साल के पोस्ट बैचलर डिप्लोमा या 1 साल के पोस्ट बैचलर सर्टिफिकेट के लिए निपसिंग यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर सकते हैं। लैंग्वेज रिक्वायरमेंट जो रहेगी इन प्रोग्राम्स की, वो आईएलटीएस में रहेगी 6.5 इन ईच मॉड्यूल। PT has to be 58 overall with 56 in each module. TOEFL has to be 83 overall with no subject less than 22. Duolingo has to be 110. इसके बाद हम बात करना चाहेंगे undergraduate degree programs की। निपसिंग यूनिवर्सिटी 4 साल के undergraduate degree programs offer करती है, और सभी जो undergraduate degree programs हैं वो honors degree programs हैं। बेसिक एलिजिबिलिटी मैं आपसे शेयर कर देता हूँ। तो क्लास 12 में चाहे आप किसी भी बैकग्राउंड से बिलोंग करते हो, चाहे वो CBSE हो, ICSE हो, चाहे पंजाब बोर्ड हो, हरियाणा बोर्ड हो, कोई भी स्टेट बोर्ड हो, या फिर NIOS, यू नो, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओपन स्कूलिंग, अगर आपके 60% एग्रीगेट हैं तो आप निपसिंग यूनिवर्सिटी में अंडर ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। देर इज़ नो क्राइटेरिया फॉर कोर सब्जेक्ट्स। अगर आपके किसी सब्जेक्ट में लेस देन 40 मार्क्स भी हैं तो भी आप निपसिंग यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर सकते हैं। तो अब हम बात करेंगे किस बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स किन प्रोग्राम्स के लिए एलिजिबल हैं। तो अगर आप एक स्टूडेंट हैं जो कि PCMB बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, दैट मींस फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स एंड बायोलॉजी इन क्लास 12th, जिसको हम सुपर मेडिकल बैकग्राउंड भी कहते हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं निपसिंग यूनिवर्सिटी में BSc बायोलॉजी प्रोग्राम के लिए। इस प्रोग्राम में आपको लाइफ साइंसेज और फोरेंसिक्स पढ़ाया जाता है। तो अगर आप इस प्रोग्राम के बाद मेडिसिन परस्यू करना चाहते हैं तो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है ये प्रोग्राम आपके लिए। अगर आप एक मेडिकल बट विदाउट मैथ्स बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, दैट मींस आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी सब्जेक्ट्स थे क्लास 12th में विदाउट मैथ्स, तो आप BSc इनटू एनवायरमेंटल बायोलॉजी एंड टेक्नोलॉजी, BSc नर्सिंग और बैचलर्स ऑफ फिजिकल एंड हेल्थ एजुकेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
अगर आप एक नॉन मेडिकल स्टूडेंट हैं, दैट मीन्स यू हैव स्टडीड फिजिक्स केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स इन क्लास 12, आप बीएससी कंप्यूटर साइंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो कि इक्विवेलेंट होगा आपके कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग के लिए। इसके अलावा बीएससी साइकोलॉजी विच विल बी अ क्लिनिकल साइकोलॉजी प्रोग्राम, बीएससी मैथमेटिक्स या बीएससी इनटू एनवायरमेंट एंड फिजिकल ज्योग्राफी के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। वो स्टूडेंट्स जो कि कॉमर्स विदाउट मैथ्स या फिर विद मैथ्स बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, सभी स्टूडेंट्स निपसिंग यूनिवर्सिटी में बीबीए प्रोग्राम्स, बैचलर्स ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन प्रोग्राम्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कुछ स्पेशलाइजेशंस जो निपसिंग यूनिवर्सिटी ऑफर करती है बीबीए प्रोग्राम्स में, वो है अकाउंटिंग, फाइनेंस, मार्केटिंग, ह्यूमन रिसोर्स, इंटरनेशनल बिजनेस, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, बिजनेस एनालिटिक्स, एंटरप्रेन्योरशिप एंड इनोवेशन लीडरशिप, सस्टेनेबल बिजनेस स्ट्रीम्स एंड पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। इन सभी प्रोग्राम्स में विदाउट मैथ स्टूडेंट भी अप्लाई कर सकते हैं। आपका बीबीए का फर्स्ट ईयर जो है सभी स्टूडेंट्स के लिए कॉमन रहेगा और आप अपनी स्पेशलाइजेशन सेकेंड ईयर ऑनवर्ड्स चूज कर सकते हैं। वो स्टूडेंट्स जो कि आर्ट्स बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, जिनके पास ह्यूमैनिटी सब्जेक्ट्स थे क्लास ट्वेल्थ में, चाहे आपके पास कुछ भी सब्जेक्ट्स रहे हों क्लास ट्वेल्थ में, अगर आपके पास इंग्लिश एज वन ऑफ द सब्जेक्ट रहा है, तो आप बैचलर्स ऑफ आर्ट्स प्रोग्राम के लिए निपसिंग यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर सकते हैं। निपसिंग यूनिवर्सिटी बैचलर्स ऑफ आर्ट्स में जो स्पेशलाइजेशन ऑफर करता है, वो कुछ स्पेशलाइजेशन मैं आपको बता देता हूँ। एंथ्रोपोलॉजी, चाइल्ड एंड फैमिली स्टडीज, क्लासिकल स्टडीज, जेंडर इक्वालिटी एंड सोशल जस्टिस, इंग्लिश स्टडीज, एनवायरमेंटल ज्योग्राफी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, साइकोलॉजी, पॉलिटिकल साइंस, सोशियोलॉजी, सोशल वर्क, फाइन आर्ट्स, ये सभी स्पेशलाइजेशन ह्यूमैनिटीज वाले स्टूडेंट्स के लिए अवेलेबल हैं। तो ओवर एंड अबव, चाहे आप किसी भी बैकग्राउंड से बिलोंग करते हो क्लास ट्वेल्थ में, चाहे आपने कुछ भी सब्जेक्ट क्लास ट्वेल्थ में स्टडी किए हैं, मोस्ट प्रोबेबली आपको अपनी चॉइस का प्रोग्राम निपसिंग यूनिवर्सिटी में अवेलेबल हो जाएगा। लैंग्वेज रिक्वायरमेंट्स में आपको बताना चाहता हूँ, आईएलटीएस हैज़ टू बी 6.5 इन ईच मॉड्यूल, पीटीई हैज़ टू बी 58 ओवरऑल विद 56 इन ईच मॉड्यूल, टॉफल हैज़ टू बी 83 ओवरऑल विद नो सब्जेक्ट लेस देन 22, डुओलिंगो हैज़ टू बी 110। तो ये सभी रिक्वायरमेंट्स थी मास्टर्स डिग्री प्रोग्राम की, पोस्ट बैचलर डिप्लोमा सर्टिफिकेट और अंडर ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम्स की। वी हैव अ क्वेश्चन, दलजीत, I'm not sure if I'm understanding your question. I would request you to kindly elaborate. What test are you talking about? So, moving ahead, I want to tell you that 1 year of tuition fee at Nipissing University, एक साल की tuition fee Nipissing University में किसी भी program के लिए रहती है $19,325 Canadian, $19,325 Canadian. और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हमारी on-campus accommodations पूरे Canada में best rank होती हैं। उस रैंकिंग का रीज़न ये है कि हम कोई भी डॉर्मेट्री स्ट्रक्चर्स अपनी यूनिवर्सिटी में फॉलो नहीं करते हैं। वी बेसिकली हैव 4-bedroom अपार्टमेंट्स, वेर एवरी स्टूडेंट गेट्स अ पर्सनल बेडरूम विद अ पर्सनल बेड, टेबल, चेयर, अलमीरा विद अ लॉकेबल डोर। एट द सेम टाइम आपको किचन मिलेगा जहाँ आप अपनी मील्स खुद कुक कर सकते हैं। आपको लाउंज एरिया और डाइनिंग एरिया भी मिलेगा विच यू विल बी शेयरिंग विद 3 अदर स्टूडेंट्स। इसके साथ साथ आपको हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्शन, फ्री बस राइड टू द नियरेस्ट ग्रोसरी स्टोर, फिटनेस क्लासेस एवरी मॉर्निंग अवेलेबल होती हैं। आपकी एक साल की ऑन कैंपस अकोमोडेशन की फीस रहेगी $5,700 Canadian. तो अगर आप इसे कैलकुलेट करें तो $500 Canadian पर मंथ से भी कम में आपको एक महीने की ऑन कैंपस अकोमोडेशन निपसिंग यूनिवर्सिटी में अवेलेबल हो जाती है। अब मैं बात बताना चाहूंगा आपको, निपसिंग यूनिवर्सिटी में जनरली 2 इनटेक्स रहते हैं, जनवरी एंड सेप्टेम्बर। राइट नाउ वी आर एक्सेप्टिंग एप्लीकेशन फॉर सेप्टेम्बर 20 इनटेक। इन सेप्टेम्बर 20 इनटेक की डेडलाइन है June 30th। और अगर आप एक स्टूडेंट हैं जो अपने लास्ट सेमेस्टर का रिजल्ट अवेट कर रहे हैं या क्लास 12 का रिजल्ट अवेट कर रहे हैं या फिर आप अपना लैंग्वेज टेस्ट नहीं दे पाए हैं, तो आप निपसिंग यूनिवर्सिटी में कंडीशनल ऑफर लेटर के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। नाउ आई हैव अ क्वेश्चन, येस वी एक्सेप्ट डुओलिंगो फॉर अंडर ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम एंड पोस्ट बैचलर डिप्लोमा एंड सर्टिफिकेट। डुओलिंगो हैज़ टू बी 110 ओवरऑल, फॉर मास्टर्स डिग्री प्रोग्राम डुओलिंगो हैज़ टू बी 115। आई होप आई एम एबल टू आंसर योर क्वेश्चन। तो अगर आप अपने एप्लीकेशन के लिए आगे प्रोसीड करना चाहते हैं, यू कैन गेट इन टच विद इंटीग्रेटेड इमिग्रेशन ग्रुप, दे हैव अ वेरी सपोर्टिव टीम, वेरी कॉम्पिटेंट टीम, and I'm very sure they'll be able to resolve all your queries. अगर आपको कोई भी doubt या कोई भी query Nipissing University के लिए है, आप Integrity Immigration Group से touch में आके आप अपनी problem, अपने doubts discuss कर सकते हैं। But before I end the session, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि Master's Degree Program की जो
एप्लीकेशन फी है वो रहती है 130 कैनेडियन डॉलर्स, 130 कैनेडियन डॉलर्स। अंडर ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम्स, पोस्ट बैचलर डिप्लोमा या पोस्ट बैचलर सर्टिफिकेट की जो आपकी एप्लीकेशन फी है वो 110 कैनेडियन डॉलर्स रहती है, जो आपको एप्लीकेशन के लिए अप्लाई करने के लिए पे करनी होगी। इफ आई एम टेकिंग द क्वेश्चन, यस स्टूडेंट्स कैन अप्लाई बिफोर जून 30th फॉर सेप्टेम्बर इनटेक। सो यार थैंक्स टू ईच एंड एवरी वन ऑफ यू फॉर बींग इन द सेशन टूडे। आई होप आई वॉज एबल टू कम्युनिकेट सम गुड इन्फॉर्मेशन अबाउट नेपेसिंग यूनिवर्सिटी। अगर आपको इसके अलावा कोई भी डाउट्स या कोई भी क्वेरीज हैं तो आप इंटेग्रेटेड इमिग्रेशन ग्रुप से टच में आके आप अपनी एप्लीकेशन प्रोसीड करा सकते हैं, आप अपने डाउट्स और क्वेरीज रिजॉल्व कर सकते हैं। Once again, I would like to thank Integrity Immigration Group for providing this opportunity to interact with the students. I hope that, you know, we all will meet at the other end of this pandemic. So till then, stay safe everyone. Take good care of yourself and your family. Have a great day. Bye-bye.